she tries to hold her tears back. अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आपके साथ शेयर करने लगी हूँ राउंडी और फॉक्सी आईलाइनर लुक, जो कि मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सब बताऊंगी। आप वीडियो को लास्ट तक वॉच कीजिएगा। पहले आपने लेना है वाइट शेड, जो कि आपने फुल अपनी आईज़ पर क्रिएट कर देना है। अच्छी तरह से फिंगर से लगा दीजिएगा, उससे ये होगा कि आपका जो लाइनर है वो अच्छा लगेगा। आपने एक चीज़ का बहुत ही ध्यान रखना है कि जो आपका आईब्रो है उसकी लास्ट और आई की लास्ट को मिलाप करके आपने नोटिस कर लेना है। उसके बाद वहाँ पर आपने लाइट सी लाइन लगा देनी है, जिस तरह से मैंने लगा दी है। आपने आईब्रो के लास्ट तक ही लाइन को क्रिएट करना है। देख सकते हैं आप जिस तरह मैंने किया है। ध्यान रखिएगा कि आपने शुरू में स्टार्टिंग में ही आपने लाइट सा नीचे से लगाना है लाइनर। उसके बाद आपने ऊपर से शेप को करते जाना है, ठीक है। और ये आपने लाइनर ले लेना जैक ब्लैक कलर का। और मैंने पहले फॉक्सी आईलाइनर लुक आपके साथ शेयर कर रही हूँ, जो कि थोड़ा सा राउंडी और बहुत ही स्वीट सा लुक है। ये लुक जिनकी बहुत बड़ी आइज़ होती हैं उनको छोटा कर दिखाने के लिए, या जो लोग चाहते हैं हमारी बहुत बड़ी आइज़ है, उनके लिए ये मेकअप बेस्ट है। आपने अच्छी तरह से नीचे लगा लेना है लाइनर और उसे ब्लेंड कर देना है। फिर हाइलाइटर लगा के काजल लगा के डन हो गया। लैश आप आपकी मर्ज़ी है लगा सकते हैं। और उसके बाद मैं अब लूँगी राउंड शेप में लाइनर लगाने का तरीका। तो सेम वही प्रोसीजर आपने करना है। फुल आइज़ पर वाइट कलर का लाइनर अप्लाई, वाइट कलर का शेड अप्लाई करना है। और आपने जी राउंडी शेप में लेते जाना है। ऊपर की तरफ आपने इसे नीचे की तरफ नहीं खींचना लाइनर को, जितना हो सके आपने इसे ऊपर की तरफ रखना है लाइनर को। और आपने लाइट नीचे से लगाते हुए ऊपर की तरफ जाना है, ना कि ऊपर से नीचे की तरफ आना है, ठीक है। यूँ ये होता है कि हमारा आई मेकअप लुक ख़राब नहीं होता। अब मैंने लाइट सा नीचे ब्लैक कलर लगाकर उसे ब्लेंड कर दिया है एंगल ब्रश की शेप से। और अंदर आपने वाटर लाइन पर वाइट पेंसिल या कंसील जो भी आपके पास है उसे अप्लाई करना है। लैश लगाएं, आपकी मर्ज़ी, आप लगा सकते हैं। और ये था मेरा आज का लुक। आप लोगों को पसंद आया होगा। मेक श्योर पसंद आया लाइक सब्सक्राइब ज़रूर दीजिएगा। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़। What she's heard before.